हेलो फ्रेंड्स, जानते हैं मखाने के न्यूट्रिशनल फैक्ट्स के बारे में। इसमें बहुत सारा प्रोटीन होता है, फाइबर की मात्रा भरपूर होती है, कैल्शियम और आयरन से ये भरपूर होते हैं। और अगर इसके जीआई इंडेक्स को देखा जाए तो बहुत लो होता है, जिससे ये शुगर पेशेंट्स के लिए बहुत ही बेस्ट है। तो इसको खाना कैसे है? आप इसको तवे के ऊपर हल्का रोस्ट कर सकते हैं, थोड़ा सा घी डाल के, तकरीबन चम्मच का चौथा हिस्सा इस पे डाल के। और जब उसको आप रोस्ट कर लेंगे तो उसके बाद उसमें थोड़ा सा काला नमक और काली मिर्च डाल के इसको रख सकते हैं। और जब आपका मन करे तो खाने के बीच में इसको थोड़ा थोड़ा स्नैकिंग के रूप में ले सकते हैं। जो लोग अपना वेट गेन करवाना चाहते हैं वो लोग मखानों के ऊपर नमक ना डालें और मखाने को दूध में डाल के लें।